काफल पाको मैंने चाखो। बहुत समय पहले उत्तराखंड के किसी गांव में एक बहुत गरीब महिला रहती थी, जिसकी एक छोटी सी बिटिया थी। बस दोनों ही एक दूसरे का सहारा थे। आमदनी के लिए उस महिला के पास थोड़ी सी जमीन और जानवरों के अलावा कुछ भी नहीं था। इसी से उनका गुजारा चलता था। गर्मियों में जैसे ही काफल पक जाते थे, महिला बेहद खुश हो जाती थी। उसे घर चलाने के लिए एक आय का जरिया मिल जाता था, इसीलिए वह जंगल से काफल तोड़कर उन्हें बाजार में बेचती, जिससे परिवार की मुश्किलें कुछ कम होती। एक बार महिला जंगल से एक टोकरी भरकर काफल तोड़कर लाई। उस वक्त सुबह का समय था और उसे जानवरों के लिए चारा लेने जाना था, इसीलिए उसने इसके बाद शाम को काफल बाजार में बेचने का मन बनाया और अपनी मासूम बेटी को बुलाकर कहा, मैं जंगल से चारा काट कर आ रही हूँ, तब तक तू इन काफलों की पहरेदारी करना, मैं जंगल से आकर तुझे भी काफल खाने को दूंगी, तब तक तू इन्हें मत खाना। माँ की बात मानकर मासूम बच्ची उन काफलों की पहरेदारी करती रही। इस दौरान कई बार उन रसीले काफलों को देखकर उसके मन में लालच आया, पर माँ की बात मानकर वह खुद पर काबू करके बैठी रही। इसके बाद दोपहर में जब माँ घर आई तो उसने देखा काफल की टोकरी का एक तिहाई भाग कम था। माँ ने देखा कि पास में ही उसकी बेटी सो रही है। सुबह से ही काम पर लगी माँ को ये देखकर बहुत गुस्सा आया। उसे लगा कि मना करने के बावजूद उसकी बेटी ने काफल खा लिए हैं। इससे गुस्से में उसने घास का गट्ठर एक ओर फेंका और सोती हुई बेटी की पीठ पर मुट्ठी से जोरदार प्रहार किया। नींद में होने के कारण छोटी बच्ची अचेत अवस्था में थी और माँ का प्रहार इतना तेज लगा कि वे बेसुध हो गई। बेटी की हालत बिगड़ते देखकर माँ ने उसे खूब हिलाया, लेकिन तब तक उसकी मौत हो चुकी थी। माँ अपनी औलाद की इस तरह की मौत पर बैठकर रोती रही। शाम होते ही काफल की टोकरी फिर से पूरी भर गई। जब महिला की नज़र टोकरी पर गई तो उसे समझ आया कि दिन की चटक धूप और गर्मी के कारण काफल मुरझा जाते हैं और शाम को ठंडी हवा लगते ही वापस फिर से ताजे हो जाते हैं। अब माँ को अपनी गलती पर पछतावा हुआ और वह भी सदमे से गुजर गई। कहा जाता है कि उस दिन के बाद से एक चिड़िया चैत के महीने में काफल पाको मैंने चाखो कहती है, जिसका अर्थ है कि काफल पक गए मैंने नहीं चखे। फिर एक दूसरी चिड़िया कहती है, पूरे पुतई पूरे पुर गाते हुए उड़ती है, इसका अर्थ है कि पूरे हैं बेटी पूरे हैं।